नमस्ते एंड गुड इवनिंग एवरीवन, वेलकम टू द 28th सेशन ऑफ द ट्यूसडे लेक्चर सीरीज प्रेजेंटेड बाय विज्ञान प्रसार फॉर विज्ञान प्रसार नेटवर्क ऑफ साइंस क्लब एंड आई एम डॉक्टर निधि श्रीवास्तव, प्रोजेक्ट साइंटिस्ट फ्रॉम विज्ञान प्रसार, वेलकम्स यू ऑल फॉर द वेरी फर्स्ट ट्यूसडे लेक्चर ऑफ द ईयर 2021. It's my privilege to welcome the panelists of today's session, Shri Sachin Sinar Vadia, Scientist Vigyan Prasad, Dr. Arvind Siranade, Senior Scientist and National Coordinator, VIPNET Clubs, and Mr. Vipin Singh Rawat from the VIPNET team of Vigyan Prasad. I also welcome all the club members who have joined for this session today. Thank you everyone for taking time out and being here. The Vigyan Prasad family take this opportunity to wish you all a very happy and prosperous new year. So modern medicine increasingly looks to traditional system of medicine to combat the chronic diseases crisis caused by non-communicable disease. Yoga and Ayurveda presents two ways to eliminate pathology and restore the health. In ancient India, health was promoted by the most powerful means available. Traditional Indian system of medicines like Ayurveda and yoga often restore health when all else has failed. They are increasingly accepted as possible routes to regaining health, even in the face of otherwise incurable chronic diseases. Our today's expert will share the health benefits of Ayurveda and yoga. So the title of today's lecture is Health Promotion Through Ayurveda and Yoga. And the speaker of today's talk is one of our scientists from the Vigyan Prasar, Shri Sachin Sinar Vadia, sir. The talk will be, as usual, a 40 to 50 minutes followed by interaction session. The viewers can type their questions or queries in the comment section of the YouTube box. Once the talk is over, we'll take your queries and questions, and our expert will answer those queries. So to begin with, I would like to invite our national coordinator, Dr. Arvind Siranade, sir, for welcome remarks and to please introduce our today's speaker. Arvind, sir. Namaskar. Dhanyawad, Dr. Nidhi. Hamare sabhi pyare Vigyan Prasar Network of Science Club ke sabhi coordinators. Jaisa aap jante hi hai ki humara prayas hamesha se hi ho raha hai aur aaj hum इसी श्रृंखला में 28वां जो टॉक है वो हमारे ही टीम के सदस्य श्री सचिन नरवाड़िया जी देने जा रहे हैं. और आप सब जानते ही हैं कि विज्ञान प्रसार की सभी टीम आपके विज्ञान और प्रौद्योगिकी के बारे में जितनी हो सके नई नई जानकारी आपके पास उपलब्ध कराएं. और आज का अगर व्याख्यान की हम चर्चा करते हैं तो शायद आप सब मेरे से सहमत भी होंगे कि लगभग एक साल होने जा रहा है और हम इस COVID-19 की सिचुएशंस को देखते हुए हम अभी भी उससे उभरने की कोशिश कर रहे हैं. नए नए प्रयास अखिल भारतीय और विश्वरूपी स्तर पे भी होते हुए नजर आ रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद भी कुछ चीजें सिर्फ हमें अपने मन और शरीर को स्वस्थ रखने से ही होने के पूरे पूरे आसार हमें नजर आते हैं. और इसी श्रृंखला में आज का व्याख्यान भी हमारे लिए बड़ा महत्वपूर्ण होगा. और आज मेरे लिए भी एक बहुत अच्छा दिन है कि आप ऐसे वक्ता को जानते भी हैं, वो हमारी टीम के सदस्य भी हैं और हमेशा प्रयत्नशील रहते हैं कि हम अच्छा काम करें और आपके लिए सदैव एक प्रकार से मेहनत करके आपके पास नई नई चीजें लाकर आपके सामने प्रस्तुत करें. और आज उसी श्रृंखला में हमारे टीम के सदस्य सचिन नरवड़िया जी, जो कि मेरे साथ डॉक्टर निधि, विपिन, पवन, इनके साथ मिलकर आप हम सब लोग आपके लिए प्रयास करते हैं और उसी में आज सचिन जी भी आपके बीच में एक नया व्याख्यान देने जा रहे हैं. सो आई एम क्वाइट अश्योर्ड दैट टुडेज टॉक इज रियली गोइंग टू बी हेल्पफुल फॉर ऑल ऑफ अस. एज आई सेड, लाइक ऑलमोस्ट अबाउट 1 year नाउ वी हैव बीन नोइंग अबाउट द सिचुएशन अबाउट द COVID-19. And one of the best possible way to keep ourselves fit and fine is, of course, number one, is the by doing, you know, whatever the best medication that we can. And of course, beyond that, what is important is to keep ourselves fit. And the today's talk is in that sense is very, very important and essential, that how can we ourselves be fit and fine. And today's talk is by our own team member, Sachin Narwadia. And I'm very happy to mention to you all that
to introduce Sri Sachin Narvadia, who has been part and parcel of Vigyan Prasar almost for about 8 years now. So Sachin has a wide experience in working in the biochemistry research and development. He has been teaching in the various capacity and also working on the medical diagnosis tool. He successfully organized a science quiz in the year 2017-18 for the northeastern state of India, which is one of our important kind of initiative of Vigyan Prasar, which he has been doing with a good amount of work and hard work that he has put in since year 2017 and 18. He, of course, he has been part and parcel of research communication and all. So he has been widely been known for his research work. He has been done through the research papers and the reviews, articles through the science communication and popularization as well. And of course, Sachin is working with team VIPnet since last 1.5 years. And he is now a scientist dean Vigyan Prasar and also sharing the responsibility of VIPnet along with me, where he has been part and parcel of an audiovisual program of Vigyan Prasar. And of course, to communicate the science through the various means and mode. So Sachin is one of the important team member of VIPnet. And today is going to speak to us about the importance of Ayurveda and yoga when the time that we are passing through, which is very, very essential. So it is a great opportunity for all of us to listen to Sachin. And let's know how we all can remain fit and fine and are in a capacity to fight with the COVID-19. And I wish a great time for all of us. And let's listen to Sri Sachin, who is today's important speaker for us. And I'm really honored to introduce him in front of all of you. और मुझे पूरा विश्वास है कि उनका व्याख्यान से हमें ज्ञान में वृद्धि तो होगी होगी, बट हमें एक सुदृढ़ व्यक्ति और एक स्वास्थ्य के लिए कैसे महत्वपूर्ण होगा उसके बारे में भी वो हमें अपना व्याख्यान से उद्बोधन देंगे। तो सीधा मैं सचिन जी से अनुरोध करता हूँ कि वो अपना व्याख्यान प्रस्तुत करें, और सचिन जी सब जानते ही हैं, तो मैं उनसे भी अनुरोध करूंगा कि अब हमारा व्याख्यान हिंदी अंग्रेजी दोनों का कॉम्बिनेशन हो सबसे अच्छा होगा, क्योंकि हमारे सदस्य पूरे भारत में काम कर रहे हैं जो आप बड़े अच्छे तरीके से भी जानते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। ओवर टू सचिन। श्री विपनेट क्लब के साथियों को मेरी ओर से पहले तो नववर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। सर आपको बहुत बहुत धन्यवाद, आपने बहुत मेरा इंट्रोडक्शन किया, वैसे इतना ज्यादा है नहीं, बट आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ये जो मेरा टॉपिक है ये प्रमोशन ऑफ हेल्थ थ्रू आयुर्वेदा एंड योगा है, जिसका मतलब है कि ये जो इन्फॉर्मेशन या जो भी आप लेक्चर में सुनोगे उसे आपको अपने तक नहीं रखना है, उसको प्रमोट करना है, उसको आपको आगे बढ़ाना है, उसको आपको जन जन तक ले जाना है। तो इसलिए ये टाइटल इसलिए रखा गया है कि प्रमोशन ऑफ हेल्थ थ्रू आयुर्वेदा एंड योगा, हमको हेल्थ को प्रमोट करना है। साथ ही साथ हमारा जो देश है, हमारे देश की जो प्राचीन पद्धति है जो आयुर्वेद और योगा में समाहित है, उसको लेकर हमें आगे बढ़ना चाहिए, जिससे कि उसमें जो ज्ञान का भंडार है और उसमें कई ऐसी चीज़ें जो हमें नहीं पता है और जो पता रहनी बहुत ज़रूरत है, और उसके लिए हमें प्राउड भी फील करना चाहिए, क्योंकि ये हमारे देश की बात है और हमारे देश की विधा है, और ये प्राचीनतम विधा है। मतलब एलोपैथी जब आया भी नहीं था उसके पहले से आयुर्वेद और योग था, तो हमें इसे लेके आगे बढ़ते हुए गर्व महसूस होना चाहिए कि हमारे भारतीय विज्ञान की एक बहुत अच्छी शाखा है, और ये वासुदेव कुटुंबकम के ऊपर आधारित है कि हम पूरे वर्ल्ड को अपना मानते हैं और पूरे दुनिया को हम स्वस्थ रखना चाहते हैं। तो हमारा बहुत निहित उद्देश्य इसके प्रति है कि हर कोई स्वस्थ रहे, हर कोई सुखी रहे, हर कोई खुश रहे, तो इस प्रकार से हमारा ये निहित उद्देश्य है उसके पीछे। धन्वंतरी माँ धन्वंतरी है, ओम धन्वंतरे नमः का हम जाप करते हैं, जिसे हम गॉडेस ऑफ हेल्थ भी कहते हैं, जो अच्छी हेल्थ हमें देती है। आयुर्वेद के अनुसार 3 स्तंभ होते हैं किसी भी हमारी स्वास्थ्य के लिए। ये 3 स्तंभ में है आहार, निद्रा और ब्रह्मचर्य।
ये ट्राइपॉड ऑफ लाइफ कहलाता है। आहार जो रहता है वो मेजर रोल प्ले करता है हमारे फिजियोलॉजिकल एंड पैथोलॉजिकल स्टेटस में। फूड सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है हमारे लाइफ को सस्टेन करने के लिए, वो हमें फ्यूल के तौर पे काम करता है। और एब्सेंस ऑफ फ्यूल में आपको पता ही है कि इंजन वर्क नहीं करेगा। यदि हम इतिहास पे नज़र डालें तो जैसे वेद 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 है, वेद को हम पहला रिकॉर्ड मान सकते हैं इंडियन लिटरेचर का, जिसमें ऋग्वेद में पुरुषा द गवर्नर ऑफ आत्मा विच मैनिफेस्टेड बाय अन्न, जिसमें आहार के लिए एक उल्लेख है। फिर ट्रायो उपनिषद है जिसमें भी अन्न को ब्रह्म के रूप में माना गया है। भगवद गीता है जिसमें अन्न को लाइफ के सोर्स के क्रिएशन ऑफ लाइफ के रूप में माना गया है। इसलिए हम साथ ही साथ योगिक प्रैक्टिसेस को हम महत्व देते हैं। ये सब हिस्टोरिकल रेफरेंसेस इसलिए है कि हमें पता चलना चाहिए कि अन्न का हमारे यहाँ कहाँ कहाँ उल्लेख हुआ है। जैसे कि चरक संहिता है जो कि पुरुषा ओरिजिन ऑफ पुरुषा और डिसीज कोटेड किया है आहार के थ्रू। सुश्रुत संहिता में भी इसका डिटेल डिस्क्रिप्शन मिलता है और कश्यप संहिता में भी इसका डिटेल डिस्क्रिप्शन मिलता है। तो इतने हिस्टोरिकल रेफरेंसेस हैं जो हमें डाइट के बारे में बताते हैं। अब फूड को हम कैसे क्लासिफाई कर सकते हैं? पहले तो है कि फूड का इनटेक, मतलब ओरिजिन क्या है, या वो एनिमल ओरिजिन है कि प्लांट ओरिजिन है। फिर उसका इफेक्ट क्या है, होलसम या अनहोलसम इफेक्ट है। वैरायटी कौन किस टाइप की है, फूड ड्रिंकेबल है, ईटेबल है, च्यूएबल है या लहिया है। फिर पंच महाभूत से पांच टाइप का है, ठीक है, अक्षय अग्नि अपया और पृथ्वी, भोज्य भक्ष चर्व्या लहिया चूसिया एंड पिया, ये सब टाइप है। बाय टेस्ट यदि हम देखें तो छह टाइप के रस होते हैं फूड में, और बाय प्रॉपर्टीज देखें तो 20 प्रकार की प्रॉपर्टीज होती है। आहार का जो मेन रोल है हमारे शरीर में, शरीर कर्म है, वैदिक कर्म है एंड मोक्ष कर्म है, ये तीन जो है वो एक रोल फॉलो करते हैं। जो छह रस के बारे में मैंने बताया डाइट में है, उसमें मधुर रस आता है जिसे स्वीट टेस्ट कहते हैं, आमला रस सोर टेस्ट, लावण्य रस साल्टी एंड कटु रस स्पंजेंट टेस्ट, तिक्ता रसा बीटा टेस्ट एंड कषाय रसा एस्टिंजेंट टेस्ट। ये छह रस है जो डाइट में मौजूद होते हैं। डाइटेटिक प्रिंसिपल से आयुर्वेदा में, जिसमें है कि कभी भी डाइट हम लेते हैं तो उसमें क्या क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं। पहले तो मात्रा, हम कितना खाना खा रहे हैं। कला मतलब टाइम या सीजन, किस सीजन में हम खाना खा रहे हैं। क्रिया, उसको बनाया कैसे गया है। भूमि, भूमि मतलब हैबिटेट और क्लाइमेट क्या है जहाँ फूड कुक हुआ है। देहा कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पर्सन हु कुक द फूड एंड देशा बॉडी ह्यूमर एंड एनवायरमेंट, दिस आर द थिंग्स विच इज नीड टू बी कंसिडर्ड व्हाइल टेकिंग द फूड एंड व्हाइल प्रिपेयरिंग द फूड। नाउ देयर आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ प्रकृति ऑल्सो एंड आयुर्वेदा गिव्स एम्फेसिस टू प्रकृति और बॉडी कॉन्स्टिट्यूशन फॉर कंसिडरेशन ऑफ फूड इनटेक। देयर आर थ्री दोषाज है, वात पित्त और कफ, और सात टाइप की प्रकृति होती है। इनका यदि बैलेंस बिगड़ता है तो हम बीमार पड़ते हैं। और हर वर्ल्ड का हर व्यक्ति अपने आप में यूनिक है, हेरिडिटरी में, एनवायरमेंट में, बायोकेमिकल स्ट्रक्चर में, मेंटल स्टेटस में। फॉर द रीजन ऑल द नेचुरल एंड गुड फूड आइटम कांट बी इफेक्टिव, इसलिए यही एक रीजन है कि जितना भी नेचुरल और गुड फूड है वो सभी के लिए एक समान इफेक्टिव नहीं रहेगा, इसलिए वो हर व्यक्ति के लिए हर फूड अलग तरीके से काम करता है। हर इंडिविजुअल को डाइट लेते समय अपने कॉन्स्टिट्यूशनल दोष के बारे में पता होना चाहिए और उसको सीजन के हिसाब से डाइट लेनी चाहिए। डाइट रेजिमेन एंड हैविंग ऑपोजिट प्रॉपर्टीज टू दैट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशनल दोषास
आर टू बी प्रिस्क्राइब फॉर द मेंटेनेंस ऑफ गुड हेल्थ। यदि आपको अच्छी हेल्थ रखनी है तो अपने दोष शास के अनुसार आपको डाइट लेनी चाहिए। जैसे वाताला इंडिविजुअल्स जो है शुड सिलेक्ट आहारा द्रव्यास विच स्पेसिफाई वात। वाताला इंडिविजुअल्स को ऐसा आहार लेना चाहिए जिसमें द्रव्य ज़्यादा हो। डाइट ऑफ स्वीट सॉल्टी एंड सो टेस्ट शुड रेगुलरली बी टेकन बाय सच पर्सन। पीताला इंडिविजुअल शुड रेगुलरली प्रैक्टिस सोर स्वीट बीटर एंड एस्ट्रिंजेंट टेस्ट। वाइज श्लेष्माला इंडिविजुअल्स शुड रेगुलर प्रैक्टिस ऑफ पंजेंट बीटर एस्ट्रिंजेंट टेस्ट विल स्पेसिफाई द कफ दोष। नाउ क्वांटिटी ऑफ फूड। द क्वांटिटी ऑफ डाइट डिपेंड्स ऑन द पावर ऑफ डाइजेशन एंड मेटाबोलिज्म। वॉट एवर द डाइजेशन एंड मेटाबोलिक पावर वी हैव अकॉर्डिंग टू विच वी कैन सिलेक्ट द डाइट। बट देर इज नो फिक्स्ड क्वांटिटी इन विच डिफरेंट आर्टिकल्स आर टू बी टेकन। नाउ प्रिंसिपल्स। वॉट इज द प्रिंसिपल ऑफ डाइटिंग डाइट टू बी टेकन। ड्यू टू ग्रेट सिग्निफिकेंस द फूड हैज अटेन्ड द हाइएस्ट पोजिशन इन द यूनिवर्स। द फूड इज द हाइएस्ट पोजिशन इन द यूनिवर्स। Everybody is in need of food. Hence, before taking the food for the betterment of life, it should be worshipped in its full religious and ethical discipline. Before taking the food, we should worship it in the full religious and ethical discipline. These religious practices increases devotion towards diet and have good impact on the mind and body. Now, climate and dietetics. Vata elevating diet is more appropriate to cold, dry, and windy climate. Pitta elevating diet is suitable for hot climates, and kapha elevating diet is more friendly to damp and cold climates. Now, these are the food items I am giving here, which and usefulness when used in right amount. For example, cow's milk is regenerative, while buffalo's milk induces the sleep. Goat's milk stops the bleeding disorder. Curd induces vitality and immunity. Buttermilk induces indigestion and helps in curing of bleeding piles. While honey is useful for skin diseases and dyspepsia. Gur increases the blood count. Moong is best of all pulses. Kaluta increases urine output and removes urine calculi. This table is very much important because for each ailment, we have a dietary therapy, you can say, because by this diet, we can take care of our diseases. Patola is a pawal, whole plant used in intestinal worms, while palandu or onion, which is useful as a cardiac tonic. And also used in bleeding piles. Lahsun is a carminative, while gimikhand is digestive. Draksha munakka is best among foods that improves vision. Then sara kona saag is a constipating or obstructive urine problem. Like that, the list is going on. Then according to rasam, there are classification of food like sweet, that is sugar or jaggery. If we take more in amount, it can induce obesity and diabetes. Sour is a curd and tamarind. It can induce blood vitiation diseases. Salt, if we take more salt, then graying and falling of hairs can be possible in that case. Pungent or chili, pungent means chilies, loss of libido. Bitter gourd or mustard leaves, emaciating joint diseases. Emaciating is prone to become more thinner. Astringent means neem, if we take, then joint diseases can happen. So this according to rasam. Then diet can be also be classified as sattvic ahara. Like fresh food, fruits, milk, ghee, grains, that produces clarity, creativity, calmness at mind. Hence, they are put up in sattvic ahar. Then next comes rasik ahar.
Rasik ahar includes garlic, chilies, fish, spices, that produces the restlessness, emotionally aggressiveness. Tamasic ahar are the fermented food, especially leftovers, cheese, red meat, mushroom, alcohol, mental dullness, and physical lethargy and confusion. Dietary habits. Now, there are rule of taking the diet. Like we have to always take warm food. Take food in always in proper quantity. Food jo hai wo tabhi khana chahiye jab aapka pichla jo meal hai wo digest ho jaye. Food ko food having no contradictory potencies. Food ko ki contradictory potencies nahi honi chahiye. Aap jo bhi kha rahe ho वो उनकी पोटेंसी सिमिलर होनी चाहिए, कॉन्ट्रडिक्टरी नहीं होनी चाहिए. ये भी आगे लेक्चर में आपको समझ में आ जाएगा. टेक फूड इन प्रॉपर प्लेस, इक्विप्ड ऑल द एक्सेसरीज. फूड को कभी भी जल्दी जल्दी नहीं खाना चाहिए और फूड को बहुत धीरे भी नहीं खाना चाहिए. फूड को खाते समय कभी भी हंसना या अनमाइंडफुल नहीं होना चाहिए. और फूड लेते समय या खाना लेते समय उसका नॉलेज होना चाहिए आपको. कर्ड जो है ये बहुत इम्पोर्टेंट है, लेकिन कर्ड को रात में खाना वर्जित है, नहीं खाना चाहिए. कर्ड को कभी भी हॉट करके नहीं लेना चाहिए. कर्ड को बिना शुगर के नहीं खाना चाहिए. और इट शुड नॉट बी टेकन इन शरद, ग्रीष्म एंड वसंता ऋतु, दैट इज हॉट सीजन्स, जो कि हॉट सीजन्स में नहीं लेना चाहिए. If one fond of curd, यदि curd किसी को बहुत ज़्यादा पसंद है तो वो इस रूल को फॉलो नहीं कर सकता है. और नहीं करता है यदि तो वो अलग अलग ब्लड डिसऑर्डर से ग्रसित हो सकता है. जनरल प्रिंसिपल्स जो है डाइट के, उसमें सबसे पहले वाटर आता है, ड्रिंकिंग वाटर. हम लोग बहुत सोचते हैं कि पानी कब पिए, खाने के पहले पिए, बाद में पिए, तो ये कन्फ्यूजन रहता है काफ़ी लोगों को. तो यहाँ पे उसका उत्तर है कि जब हम खाना खाते हैं तो उसके बीच बीच में हमें थोड़ा थोड़ा पानी पीना चाहिए. यदि हम खाना खाने के जस्ट पहले पानी पीते हैं तो इमेसिएशन कॉज करता है, हमें पतला थिनर कर सकता है. और यदि हम खाना खाने के बाद पानी पीते तो वो स्टाउटनेस कॉज कर सकता है. नाउ एक ही टेस्ट के फूड को हमें एक कोर्स ऑफ मील में नहीं लेना चाहिए, हमें वैरायटी ऑफ फूड लेना चाहिए. कलर्स भी अलग अलग होने चाहिए, टेस्ट भी अलग अलग फूड का होना चाहिए. आर्टिकल्स ऑफ वन टेस्ट शुड नॉट बी ईटन इन लार्ज क्वांटिटीज एट अ टाइम. ऐसा नहीं होना चाहिए कि हम बहुत ज़्यादा मीठाई मीठा खा रहे हैं या बहुत ज़्यादा तीखा खा रहे हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए. आपको जब आप फूड लेते हो तो सभी चीज़ को बैलेंस रखना चाहिए. आफ्टर टेकिंग मील वन शुड नॉट हैव लॉन्ग एंड कंटिन्यूस स्लीप और सिटिंग. खाना खाने के बाद हमें लंबे समय तक बैठना या सोना नहीं चाहिए, हमें उसके बाद एक वॉक या हल्का सा फिजिकल एक्टिविटी करनी चाहिए. इनटेक ऑफ होलसम एंड अनहोलसम इंग्रेडिएंट्स ऑफ फूड शुड बी अवॉइडेड. होलसम या अनहोलसम फूड के इंग्रेडिएंट्स को अवॉइड करना चाहिए. फूड यदि बहुत ज़्यादा है या बहुत छोटी क्वान्टिटी में है तो उसको बहुत जल्दी या बहुत लेट अप्रोप्रिएट मील टाइम से, यदि बहुत जल्दी या बहुत लेट है तो उसके अवॉइड करना चाहिए. फूड शुड नॉट बी टेकन अगेन बिफोर द प्रीवियस मील इज डाइजेस्टेड. और पिछला खाना जब तक पूरा आपका पाचन नहीं हो जाता है तब तक आपको नया भोजन नहीं करना चाहिए. यानी इसका मतलब है कि आपको भूख अच्छी तेज लग जाए तभी आपको खाना खाना चाहिए. विरुद्धाश्ना ये होता है कि कौन सी चीज के साथ नहीं खा सकते. जैसे कि फिश जो है ये कभी भी मिल्क या मिल्क प्रोडक्ट के साथ वर्जित है, इसे नहीं लेना चाहिए, इसमें ब्लड के डिसऑर्डर होने के चांस रहते हैं. और फिश शुड नॉट बी टेकन विथ मिल्क बिकॉज द कॉम्बिनेशन ऑफ अभिशांति ग्रेटर ऑब्स्ट्रक्टर फॉर चैनल इट वाइटिएट्स ब्लड. मीट एंड एक्वाटिक एनिमल्स शुड नॉट बी टेकन टुगेदर विद हनी. मीट को एक्वाटिक एनिमल्स के साथ और हनी, मिल्क, उड़द, मूली के साथ नहीं खाना चाहिए. मिल्क शुड नॉट बी टेकन विथ मूली, मैंगो फ्रूट. मिल्क के लिए भी बहुत प्रिकॉशंस लेने चाहिए. इनको मूली के साथ, मैंगो फ्रूट, जामुन, बिजोरा, नींबू, बेर,
इमली, बनाना, पनासा, कोकोनट, अनार, आमला, इन सब के साथ नहीं खाना चाहिए। और सोर टेस्ट के साथ यदि हम लेते हैं तो वो कॉन्ट्राडिक्ट्री होगा मिल्क के साथ, तो कोई भी खट्टी चीज़ के साथ दूध नहीं लेना चाहिए। आफ्टर ईटिंग रेडिश गार्लिक वन शुड नॉट टेक मिल्क। रेडिश और गार्लिक यदि आप खाते हो तो उसके बाद आपको मिल्क नहीं पीना है, नहीं तो स्किन डिसऑर्डर का रिस्क हो सकता है। नाउ पोस्टप्रांडियल कंसिडरेशंस, जब भी खाना खाने के बाद आपको क्या क्या अवॉइड करना चाहिए। लॉन्ग एंड कंटिन्यूस स्लीप एंड सीटिंग, ये मैंने पहले ही बता दिया। बास्किंग बिफोर अ फायर, फायर के पास बास्किंग करना। एक्सपोजर टू द सन, सन को एक्सपोज करना। ट्रैवलिंग, ड्राइविंग इन अ कैरिएज एंड स्विमिंग, ये खाना खाने के तुरंत बाद आपको, हम सबको अवॉइड करना चाहिए। नाउ दिस इज ऑल अबाउट द आयुर्वेद एंड विच डाइट वी हैव टू टेक ड्यूरिंग द आयुर्वेद। नाउ आई एम मूविंग टूवर्ड्स द योग, योगा, इट्स इन इंग्लिश इट्स योगा, इस इसेंशियल स्पिरिचुअल, ये हमारे अध्यात्म से जुड़ा हुआ है, ठीक है, और ये बहुत जरूरी है। इट इज़ अ दर्शना, ये फिलोसॉफी है। इट इज़ अ साइंस, योगा एक साइंस भी है। इट इज़ एन आर्ट ऑफ हेल्दी लिविंग, और ये हमें स्वस्थ जिंदगी देने के लिए बहुत अच्छी कला है। इट ब्रिंग्स हार्मोनी, यह हमारे जीवन में हार्मोनी लाता है, और ये माइंड सेंट्रिक होता है। तो योगा के बारे में ये बहुत अच्छी चीज है जो हम सबको अपनानी चाहिए। योगा का हेल्थ केयर में क्या इम्पोर्टेंट है, ये प्रिवेंटिव है। मतलब जब कभी भी हम यदि बीमारी की बात करते हैं तो हम ये बोलते हैं कि प्रिवेंशन इज बेटर देन क्योर। आपको बीमारी होने के बाद यदि आप कोई क्योर ट्रीटमेंट लेते हो उससे कई गुना ज़्यादा अच्छा है कि हम प्रिवेंशन रखें, आप बीमारी की रोकथाम करें। तो इसलिए बोला गया है प्रिवेंशन इज बेटर देन क्योर। और ऐसे ही बोला गया है कि दुनिया में जो सबसे पहला सुख है वो है निरोगी काया। यदि हम निरोग रहेंगे तो हम बाकी सारी चीज़ें कर सकते हैं, लेकिन हम रोगी हो गए तो हम कुछ भी नहीं कर सकते। इसलिए सबसे पहला जो सुख है वो है निरोगी काया, जिसे हमें हमेशा बरकरार रखना चाहिए। सेकेंडरी प्रिवेंशन एंड मैनेजमेंट ऑफ डिसऑर्डर्स, और ये प्रिवेंशन और मैनेजमेंट है डिसऑर्डर्स का। रिहेबिलिटेशन हम कर सकते हैं, हेल्थ प्रमोशन कर सकते हैं। योग से हमें क्या होता है, पहले तो स्ट्रेस रिड्यूस होता है। स्ट्रेस रिड्यूस होने से माइंडफुलनेस बढ़ता है, पॉजिटिव हैबिट्स बढ़ती है, इनहांसेस सेंस ऑफ कनेक्टेडनेस, हम एक दूसरे से कनेक्ट होते हैं, अपने आप से कनेक्ट होते हैं, और इनहांसेस पॉजिटिव वर्ल्ड व्यू, और हमें एक पॉजिटिव सोच हमारे अंदर उत्पन्न होती है। तो ये जो साइकिल है ये योगा से इंड्यूस होता है, और ये हमारे अंदर इस प्रकार के चेंजेस लाता है। योगा की भी रेफरेंसेस है वेद में, उपनिषद में। बुद्ध योगा है जो आर्य अष्टांगिक मार्ग और बुद्धिज्म है। सप्तांगा योगा है जैनिज्म में। स्मृतिज अग्नमास पुराणास में है। रामायण और महाभारत में भी हमें योगा के बारे में मिलता है रेफरेंस। भगवद गीता में जो क्वाइटेंस है महाभारत का, उसमें भी योग के बारे में है। शद दर्शन नाज है, योग सूता पतंजलि है। वेदांतिक स्कूल्स है जिसमें शंकर माधव रामानुजा है। तंत्र योगा है, नट कल्ट हेल्थ हाथा हट योगा है। फिर योगा इन मेडिवल टाइम्स, भक्ति योगा, योगा इन सूफिज्म, योगा इन मॉडर्न टाइम्स एंड कंटेम्प्रेरी टाइम्स। तो ये सारे रेफरेंसेस है जिसमें योगा के बारे में लिटरेचर में मिलता है। इम्पॉर्टेंट ट्रेडिशंस ऑफ योगा में आता है वेदांता ट्रेडिशंस, समयक्या योगा ट्रेडिशंस, तांत्रिक ट्रेडिशन, जैन ट्रेडिशन, बुद्ध ट्रेडिशन और सूफी ट्रेडिशंस इत्यादि इसमें आते हैं। थ्री सब पिलर्स है लाइफ के, डाइट, स्लीप एंड कैलिब्रेसी एंड ब्रह्मचर्य, ये मैंने पहले ही बताया था तीन पिलर्स है। इफ दिस थ्री आर ऑब्जर्व प्रॉपरली एंड दस द बॉडी इज सपोर्टेड वेल बाय दिस पिलर्स, इट कंटिन्यूस वेल इंडोर विथ स्ट्रेंथ कॉम्प्लेक्शन एंड डेवलपमेंट टिल द कम्प्लीशन ऑफ लाइफ स्पेन। ये चरक संहिता में 11/35 में दिया गया है, जो कि तीन पिलर्स का बैलेंस के बारे में हमें बताता है, इसको स्ट्रेंथन करता है। योग का जो कंसेप्ट है वो पांच बातों पे डिपेंड है,
अचार आचार विचार आहार विचार विहार आचार विचार और व्यवहार। तो आहार का मतलब है फूड, विहार का मतलब है योगा प्रैक्टिस, आचार का मतलब है आपका कंडक्ट, विचार का मतलब है आपकी की सोच, और व्यवहार का मतलब है हमारा बिहेवियर। तो ये पांच चीजों पे हमारी जो योगिक कंसेप्ट है वो डिपेंडेंट है। पतंजलि से एट लिम्स पाथ ऑफ सेल्फ ट्रांसेंडेंस, समाधि यमा नियमा आसन प्राणायाम प्रत्यारा धरना और ध्यान, ये सब योग में आते हैं। हमारे शरीर में सात चक्र होते हैं जिसमें अजना चक्र, विशुद्धा, अनाता, मणिपुरा, स्वाधिष्ठाना और मूलधारा। तो ये सब चक्रों का लोकेशन भी यहाँ दिया गया है कि कौन सा चक्र कहाँ रहता है। चक्रस आर बेसिकली द सेंटर्स ऑफ वाइटल फोर्स और लाइफ फोर्स और प्राण। जो चक्र रहते हैं वो हमारे शरीर में एक वाइटल फोर्स है या लाइफ के फोर्स है, या जिसे हम प्राण भी कहते हैं। दिस सेंटर्स रेगुलेट्स द प्राण और लाइफ फोर्स, और ये जो सेंटर है ये हमारे शरीर के लाइफ फोर्स को रेगुलेट करते हैं और हमारे अलग अलग बॉडी के ऑर्गन्स को रेगुलेट करते हैं और डायरेक्टली अफेक्ट करते हैं ऑर्गन्स को। व्हेन देयर इज सम लैक ऑफ प्राण इन एनी ऑफ दिस सबटल एनर्जी सेंटर, यदि इन एनर्जी सेंटर में कभी भी कहीं पे भी लेकुना आता है, कुछ तो लेक होता है, कमी होती है, तो वो रिजल्ट करता है कुछ डिसीज डेवलपमेंट में और कोई अलग ऑर्गन से रिलेटेड प्रॉब्लम हो सकती है। नाड़ीज जो है 72,000 नाड़ीज होती है हमारे अंदर, जिसमें जो तीन इंपॉर्टेंट है इदा पिंगला और सुषमा, ये तीन नाड़ी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट नाड़ी में आती है जो कि चैनल करती है वाइटल एनर्जी को। नाड़ी के रूप में ये चक्र और नाड़ी का जो कनेक्शन है ये इस डायग्राम में दिखाया गया है। आप देख सकते हो कि नाड़ी और चक्र एक दूसरे से कैसे रिलेटेड है। नाउ देयर आर फाइव रीजंस ऑफ वाइटल एयर्स, हमारे अंदर वाइटल एयर्स के फाइव रीजन भी होते हैं जिसमें उदाना है, प्राणा है, समाना है और अपाना है। तो ये पांच रीजन है जिसमें वायु हमारे शरीर में वाइटल एयर्स होती है। नाउ योगिक इंटरवेंशन, योगिक इंटरवेंशन क्या करता है? प्यूरिफिकेशन करता है, शुद्धि करता है, डाइट मॉडिफिकेशन, हम आहार को मॉडिफाई कर सकते हैं, पोस्चुरल मॉडिफिकेशन, आसन के द्वारा हम अपना पोस्चर मॉडिफाई कर सकते हैं, ब्रीथ मॉडिफिकेशन जिसमें प्राणायाम आता है, ब्रीथ को हम मॉडिफाई कर सकते हैं प्राणायाम के थ्रू, रिलैक्सेशन जिसे विहारा कहते हैं, कॉन्सेंट्रेशन धरना जिसमें हम कॉन्सेंट्रेट करते हैं, मेडिटेशन जिसमें ध्यान आता है, और बिहेवियर मॉडिफिकेशन में आता है व्यवहार। तो ये सब हम मॉडिफाई कर सकते हैं अपने योगिक इंटरवेंशन के थ्रू। योगा प्रैक्टिस और वेलनेस के लिए यम नियम चाहिए, योगासना, प्राणायाम और ध्यान, ये तीन चीजों की हमें सबसे ज्यादा जरूरत रहती है। योग वर्क्स बट हाउ, कैसे काम करता है? हम क्रिया करते हैं, आसन, प्राणायाम और ध्यान करते हैं, ये हमें बैलेंस करता है एंडोक्राइनल और नर्वस कंट्रोल को, हमारे तंत्रिका तंत्र और हमारे हार्मोन्स को कंट्रोल करता है। फिर ये माइंड और बॉडी कंट्रोल करता है जिससे हम शांत होते हैं, रिलैक्स होते हैं, रिफ्रेश होते हैं और हमारी हेल्थ और हार्मोनी बढ़ जाती है। योगिक क्लिनजीनेस में आता है जल नीति, सूत्र नीति, कपाल भाती और वस्त्र धूति, ये सब हमारे योगिक प्रैक्टिसेस में आता है जिससे हम और त्राटक ये इनके थ्रू हम अपना क्लिनजीनेस कर सकते हैं। शतक्रियाज जो है छह क्लिनजीनेस टेक्निक जो मैंने बताया, ये अपने बॉडी हमारी बॉडी को डिटॉक्सिफाई कर सकती है फिजिकली एंड मेंटली। क्लिनजेस एक्टिवेट्स एंड रिवाइटलाइज द ऑर्गन, ऑर्गन को क्लींस करती है, एक्टिवेट करती है और रिवाइटलाइज करती है। टोन अप द फंक्शन ऑफ ऑर्गन्स, और ऑर्गन के फंक्शंस को टोन अप करती है। डिसेंसिटाइजेस एंड डेवलप डीप इंटरनल अवेयरनेस, और हमें डिसेंसिटाइज करती है, साथ में हमारे
इंटरनल अवेयरनेस को भी बढ़ाती है। नाउ सूर्य नमस्कार, ये सूर्य नमस्कार जो है 12 स्टेप्स का होता है, जिसमें हथ उत्तासना, पद हस्तासना, अश्व संचालसना, ठीक है, ये पूरे 12 स्टेप है जिसे हम करके एक निरोगी जीवन प्राप्त कर सकते हैं। योगिक सूक्ष्म व्यायाम है जिसमें ग्रीवा शक्ति विकास का है, भुज वाली शक्ति विकास का है, पूर्ण भुज शक्ति विकास का है, ये सब सूक्ष्म व्यायाम है। ना योगासना पे हम बात करते हैं जो कि फ्लेक्सिबिलिटी स्ट्रेंथ करता है और मसल को स्ट्रेंथन देता है, ब्रिंग स्टेबिलिटी एंड लाइटनेस टू द बॉडी, हमारी बॉडी को स्टेबिलिटी देता है और लाइटनेस करता है, डेवलप कंप्लीट इक्विलिब्रियम ऑफ बॉडी एंड माइंड और माइंड और बॉडी के इक्विलिब्रियम को बढ़ाता है, प्रिपेयर द बॉडी एंड माइंड फॉर द हायर प्रैक्टिसेस ऑफ योगा, और माइंड और बॉडी को प्रिपेयर करता है ताकि हम और अच्छी प्रैक्टिस कर सके योगा की। योगासना में पश्चिमोत्तासन है, धनुरासन, गोमुखासन, सर्वांगासन, त्रिकोणासन एंड भद्रासना और अर्धमत्स्यासन, ये सब योगा के प्रकार है, योगासना है, जिसमें हम एक एक को देखते जाएंगे। प्रिंसिपल जो है योगासना का वो है स्टेबल, कंफर्टेबल, इफर्टलेस। हमें कभी भी योगासन करते समय स्टेबल रहना है, कंफर्टेबल पोजिशन में होना चाहिए, इफर्टलेस रहना चाहिए, हमें बहुत ज़्यादा इफर्ट नहीं करने हैं, कम इफर्ट में काम करना है, मर्जिंग विथ इन्फाइनाइट एंड ड्यूअल फ्री। एसेंशियल फीचर्स योगासना में आता है विन्यास मतलब स्टेप्स, श्वासकर्मा मतलब ब्रीथिंग पैटर्न, दृष्टि मतलब विजन, स्थिति मतलब पोजिशन और विश्रांति मतलब रिलैक्सेशन। तो ये एसेंशियल फीचर्स है योगासना के। जब भी हम योगासना करते हैं तो हमें इस प्रकार से अपनी स्थिति लेनी है ताकि हम पिरामिड ट्रायंगल एक बना सके और हमारी पोजीशन सीधी रहे, नेचुरल स्पाइन पोजीशन रहे। तो ये इस प्रकार हमें बैठना है। हतोत्सना हतोत्तासन ये हमें पोस्चरल डिसऑर्डर मैनेजमेंट के लिए बहुत उपयोगी है और इसे हमें रेगुलर प्रैक्टिस करना चाहिए। फिर आता है अर्धचक्रासन, हेल्प्स टू इंक्रीज फ्लेक्सिबिलिटी ऑफ स्पाइन, जो कि हमारी स्पाइन की फ्लेक्सिबिलिटी को बढ़ाता है और हमारे बैक पेन को मैनेज करता है, क्योंकि आजकल बैक पेन की बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है, 30-40 के बाद बैक पेन काफ़ी बढ़ जाता है। तो जितना आपसे हो सकता है उतना ही आप कीजिए, बहुत ज़्यादा झुकने की कोशिश मत कीजिए, धीरे धीरे आप अपना वो बढ़ा सकते हैं। फिर है पदहस्तासना, ये ओबेसिटी, कॉन्स्टिपेशन, डिस्पेप्सिया, स्किन डिसऑर्डर और साइटिका पेन को कम करता है। फिर कटी चक्रासन है, ये बहुत अच्छा है बैक और नेक पेन के लिए। फिर आता है त्रिकोणासन, जो कि स्पाइन को सपोर्ट करता है और डायबिटीज मेलिटस को भी ये मैनेज करता है। फिर आता है पर्व स्वाकोनासन, जो कि मसल को टोन करता है, हार्ट मसल्स को, और डाइजेशन को इम्प्रूव करता है और फैट एंड रेस्ट के हिप्स के फैट्स को भी कम करता है। देन आता है पद्मासना, ये इंड्यूस करता है मेंटल काल्मनेस को और हेल्प्स इन इम्प्रूव द डाइजेशन, डाइजेशन को भी ये इम्प्रूव करता है। फिर आता है भद्रासना, इस प्रकार से हम बैठेंगे, आप स्थिति देख सकते हैं, इसमें ये बहुत अच्छा है पेल्विक फ्लोर मसल्स के लिए और वुमेन के लिए बहुत ही ज़्यादा लाभकारी होता है। वज्रासना जो है ये बहुत अच्छा मेडिटेशन प्रैक्टिस है, ये हेल्प्स करता है हमें मैनेजमेंट, साइटिका मैनेजमेंट के लिए और सेक्रल इन्फेक्शंस में ये मैनेज करता है। वज्रासना ही ऐसा आसन है जो खाना खाने के बाद किया जा सकता है, बाकी आसन खाना खाने के बाद वर्जित है। देन उत्तरासना है जो कि फ्लेक्सिबिलिटी इम्प्रूव करता है स्पाइन की और हमारे बॉडी को सपल करता है। फिर
शांतासन है जो कि हमें टेंशन रिलीव करने के लिए, एंकर रिलीव करने के लिए हेल्पफुल है, और ये हमें गायनोलॉजिकल डिसऑर्डर को भी मैनेज करने के लिए अच्छा है, तो लेडीज के लिए ये काफी उपयोगी है। सिंहासना जो है वो लिथार्जी, डिप्रेशन और एंगर को दूर करने के लिए उपयोग में आता है। ये स्पाइन और नेक मसल को भी बढ़ाता है। उत्तना मधुकनासन ये इफेक्टिव है सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइसिस में, डायबिटीज मेलिटस में और रेस्पिरेटरी डिसीजेस में। देन अर्ध मत्स्येंद्रासन ये स्ट्रेंथ करता है स्पाइन को और एडिनल ग्लैंड्स को, ये के लिए बेनिफिशियल है। लीवर और स्प्लीन के लिए भी ये बहुत अच्छा है और डायबिटीज और ओबिसिटी के लिए ये काफी लाभदायक सिद्ध हुआ है। फिर गोमुख आसन है, ये बहुत अच्छा है ब्रोंकियल अस्थमा के पेशेंट के लिए और सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस के लिए। लेकिन आपसे निवेदन है कि आप किसी योगा टीचर के मार्गदर्शन में पहले कुछ दिन कीजिए, उसके बाद ही प्रैक्टिस कीजिए, क्योंकि एक्सपर्ट होना जरूरी है, एक्सपर्ट आपके साथ। पश्चिमोत्तासन जो है ये एब्डोमिनल मसल्स के लिए बहुत अच्छा है और ओबेसिटी और स्किन डिसीजेस के लिए भी ये बहुत अच्छा है। देन सुप्त वज्रासन एब्डोमिनल मसल्स को स्ट्रेंथन करता है और हाई बीपी और साइटिका पेन में रिलीफ देता है। फिर भुजंगासन है जो कि लोअर बैक पेन और पेल्विक ऑर्गन्स के लिए अच्छा है और बैकेक को रिलीव करता है। देन सुलभासन है जो कि लोअर बैक और पेल्विक मसल्स के लिए अच्छा है और नेक और बैकेक के पेन को ये रिलीव करता है। धनुरासन जो है वो ओबिसिटी और रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर में काफी उपयोगी है। देन सेतुबंध सर्वांगासन है जो कि माइग्रेन, स्ट्रेस रिलेटेड हेडेक बेनिफिशियल और साथ ही साथ ये मेंस्ट्रुअल डिसऑर्डर में बहुत बेनिफिशियल है और डिप्रेशन के मैनेजमेंट में भी इसका अच्छा रोल है। पवन मुक्तासन ये डाइजेशन को इम्प्रूव करता है और कॉन्स्टिपेशन को एलिमिनेट करता है। देन उत्तपद्मासन जो कि हमारे नेवल सेंटर को बैलेंस करता है और डाइजेशन इम्प्रूव करता है। अर्धाहलासन ये कॉन्स्टिपेशन मैनेजमेंट और कार्डिक डिसऑर्डर और हाइपरटेंशन के लिए काफी उपयोगी है। सर्वांगासन जो कि अर्ली एजिंग और प्रीमेच्योर ग्रेइंग ऑफ हेयर्स के लिए काफी अच्छा है और ये हर्निया, पाइल्स और यूटेराइन प्रोलेप्सिस में भी काफी उपयोगी है। हलासन जो कि स्पाइन को फ्लेक्सिबल बनाता है और थायराइड ग्लैंड्स के फंक्शंस को इम्प्रूव करता है। थायराइड के तीन हार्मोन होते हैं, T3, T4 दो हार्मोन होते हैं जो कि TSH के इफेक्ट के कारण रिलीज होते हैं। मत्स्यासन इफेक्टिव इन थ्रोट डिसीजेस, यह अस्थमा में बहुत अच्छा है और यूटेराइन प्रॉब्लम में अच्छा रोल है इसका और ये बैक पेन को भी रिलीव करता है। सवासन जो है ये और सारे टेंशंस को रिलीव करता है, आजकल टेंशन ज्यादा होते हैं इसलिए शवासन जरूर करना चाहिए और ये कंप्लीट रेस्ट देता है बॉडी और माइंड को। प्राणायाम जो है ये हमें काम डाउन करता है हमारे माइंड को, बॉडी और माइंड को रिलैक्स करता है, एक स्टेबिलिटी प्रोवाइड करता है, इल्यूजन, इग्नोरेंस, डिजायर और डिल्यूजन इसको डिस्ट्रॉय करता है और एक वाइटल एनर्जी जो है उसको बैलेंस करता है। तो प्राणायाम के कई प्रकार हैं, उज्जैनी है, नाड़ी शोधन प्राणायाम है, शीतली है, सितकरी है और ब्रह्मरी प्राणायाम। फिर बंद हम लगाते हैं जैसे जलधारा बंद, देन उड्डयना बंद और ट्राय बंद, तो ये बंद उसके प्रकार है। ध्यान जो हम लगाते हैं उसके कारण उसको मेडिटेशन भी कहते हैं, जो कि हमारे माइंड को स्टेबलाइज करता है, अवेयरनेस बढ़ाता है, कॉन्सेंट्रेशन और विल पावर को बढ़ाता है, डेवलप्स वन पॉइंटेडनेस, इम्प्रूव मेमोरी और अलर्टनेस, इन सबको बढ़ाने के लिए ध्यान हमें लगाना चाहिए। ध्यान सुखासना हो सकता है, सिद्धासना, पद्मासना, वज्रासना और पद्मासना, ये सब ध्यान की मुद्राएं हैं जिसमें हम ध्यान लगा सकते हैं, और सिद्धासना।
अब एप्लीकेशन ऑफ योगा, जब फिजिकल एप्लीकेशन योगा के क्या है, पहले तो योगा टोन्ड करता है, फ्लेक्सिबल करता है, हमारे बॉडी को स्ट्रॉन्ग बॉडी को इम्प्रूव करता है, हमारे रेस्पिरेशन एनर्जी और वाइटिलिटी को। साथ ही साथ योगा जो है ये बहुत ज़रूरी है एक बैलेंस मेटाबॉलिज्म के लिए, कार्डियो रेस्पिरेटरी फंक्शंस के लिए बहुत भी ज़रूरी है, एंडोक्राइन फंक्शंस के और न्यूरोमस्कुलेटर कोऑर्डिनेशंस और इम्यूनिटी बिल्डअप के लिए के बैलेंस के लिए भी ये बहुत ज़रूरी है। इट डिक्रीजेज द ओवरऑल वर्कलोड टू द ऑर्गन्स, ऑर्गन्स पे वर्कलोड को ओवरऑल डिक्रीज करता है और हर ऑर्गन का फंक्शन को इंक्रीज करता है। इट प्रोवाइड्स साइकोकेमिकल साइकोफिजिकल वेलबींग और साइकोफिजिकल वेलबींग करता है और हमें इंड्योरेंस करता है टू फेस एबनॉर्मल सिचुएशंस। तो आप योगा करके देखिए रोज, आपको खुद ही पता चलेगा कि आपके अंदर क्या चेंज आ रहा है। एप्लीकेशंस ऑफ योगा इन फिजियोलॉजिकल कंडीशंस, की फिजियोलॉजी में क्या एप्लीकेशंस है। ANS और PNS जो है, जो नर्वस सिस्टम है, इसमें टेंडेंसी जो ANS की होती है, स्टेबल ANS रहता है विद अ टेंडेंसी टुवर्ड्स PNS डोमिनेंस। इट डिक्रीजेज द पल्स रेट एंड रेस्पिरेटरी रेट, डिक्रीजेज द BP, इंक्रीजेज द गैल्वेनिक स्किन रिस्पॉन्स, इंक्रीजेज EEG अल्फा वेव्स, डिक्रीजेज EMG एक्टिविटी, इट इंक्रीजेज द कार्डियोवास्कुलर एक्टिविटी, इट इंक्रीजेज द मस्कुलोस्केलेटल फ्लेक्सिबिलिटी एंड जॉइंट रेंज ऑफ मोशन, इट इंक्रीजेज द इम्यूनिटी, डिक्रीजेज द पेन। दिस ऑल आर द एप्लीकेशन ऑफ योगा इन फिजियोलॉजिकल। नाउ एप्लीकेशन ऑफ योगा इन साइकोलॉजिकल कंटेक्स्ट, योगा हेल्प्स टू रिलैक्स एंड हैंडल स्ट्रेसफुल सिचुएशन वेरी मोर इजीली। हम स्ट्रेसफुल सिचुएशन को बहुत आराम से हैंडल कर पाएंगे यदि हम डेली योगा प्रैक्टिस करते हैं। इट टीचेस हाउ टू क्वाइट द माइंड सो दैट वन कैन फोकस एनर्जी इन सिंगल डायरेक्शन, और हम हमारे दिमाग को शांत कैसे रख सकते हैं ताकि हमारी एनर्जी एक सिंगल डायरेक्शन में फोकस रहे। योगा जो रहता है वो पॉजिटिव थॉट्स और सेल्फ एक्सपेक्टेंस को भी इंकरेज करता है और इमोशंस को कल्चर करता है। इसके कारण हम एंग्जायटी, डिप्रेशन और मेंटल डिसऑर्डर से बाहर आ सकते हैं। तो ये साइकोलॉजिकल कंटेक्स्ट में, इसमें सोमेटिक एंड काइनेथेटिक अवेयरनेस है, इंक्रीजेज द मूड एंड सब्जेक्टिव वेलबींग, इट इंक्रीजेज द सेल्फ एक्सेप्टेंस एंड सेल्फ एक्चुअलाइजेशन, increases the social adjustment, decreases in anxiety and depression, and decrease in case of biochemical context, decreases glucose and sodium, it decreases the total cholesterol and triglyceride, it increases the HDL. HDL is called as high density lipoprotein, which is good cholesterol in our body, because when total cholesterol and triglyceride is depositing in a place, the HDL is the cholesterol who brings from one place to another to the TG and total cholesterol, or decreases the LDL, VLDL level, decreases the catecholamine and increases the hemoglobin, lymphocytic count badhata hai, white blood cell count badhata hai, endocrine secretions ko normal karta hai aur total serum protein badhata hai। तो ये बायोकेमिकल एप्लीकेशंस है जिसके कारण हम काफ़ी सारी डिसीजेस से छुटकारा पा सकते हैं। तो मेरा जो ये छोटा सा प्रेजेंटेशन था यहाँ समाप्त होता है, और इसमें यदि किसी का कोई प्रश्न है तो पूछ सकते हैं। आशा है आपको ये प्रेजेंटेशन काफ़ी अच्छा लगा होगा। धन्यवाद। Thank you so much, sir. The presentation was really wonderful. We get to know enormous types of asanas we can perform at our home and keep ourselves healthy. Thank you so much, sir. Now we will take few questions. So the very first question is, heart sambandhi samasyaon se yog evam ayurved ki madad se kaise bacha ja sakta hai? हार्ट के लिए योगासना, योगा जो सूर्य नमस्कार है वो करना चाहिए, लेकिन जो बहुत सीवियर हार्ट पेशेंट है या जिनका हार्ट ऑपरेशन हुआ है तो उन्होंने प्रॉपर योगा टीचर के
सानिध्य में ही प्रैक्टिस करना चाहिए। दूसरी बात है कि आपका जो वात पीत कफ ये प्रकृति के आप हो उसके अकॉर्डिंग आपको डाइट लेनी चाहिए, लो कोलेस्ट्रॉल डाइट लेनी चाहिए, जिससे कि आपका आहार और योग ये दोनों के कॉम्बिनेशन से हार्ट की डिजीज से बचा भी जा सकता है और यदि हुई है तो उसे छुटकारा भी पाया जा सकता है, धीरे धीरे वो ठीक हो जाएगी। लेकिन इसके लिए आपको प्रॉपर गाइडेंस में योग और आहार ये दोनों का यदि आप साथ में प्रैक्टिस करोगे तो ये इसमें आ सकता है। जैसे HDL लेवल यदि आपका बढ़ता है तो आपका जो अदर कोलेस्ट्रॉल है उस पर इफेक्ट होता है और अदर कोलेस्ट्रॉल कम होता है, और कोलेस्ट्रॉल यदि हम सोचेंगे कि बिल्कुल खत्म हो जाए तो वो बहुत गलत सोच होगी, क्योंकि काफ़ी सारे कोलेस्ट्रॉल से हॉर्मोन्स बनते हैं, इसलिए हमें कोलेस्ट्रॉल को ख़त्म नहीं करना है, उसे एक नॉर्मल रेंज में रखना है हमेशा। Thank you, sir. The next question is, can we take honey with warm water? Yes, honey can be given with warm water. If diabetes is there, then it is risky. Maybe sugary content hai. Baki waise toh le sakte. Yes, sir. The next question is, what is your opinion regarding inclusion of Ayurveda and yoga in management protocol for asymptomatic and mild cases of COVID-19? Yeah, this is a very important question, because nowadays people are drinking too much of kada, too much of spices. तो वो जो है एक आपको एक लिमिट में पीना चाहिए, और जैसे कि मैंने पहले अपने लेक्चर में बताया कि हर पर्सन की बॉडी यूनिक है, उसका खाने, उसका हेरिडेटरी इन्वायरमेंट, उसका वात पित्त कफ सब यूनिक है, उसके अकॉर्डिंग है, तो जो डाइट है उसके अकॉर्डिंग होनी चाहिए। आपकी इम्यूनिटी यदि कम है या आपको इम्यूनिटी बूस्ट करनी है तो वो आपके डाइट के अकॉर्डिंग बूस्ट होगी, और डाइट आपके प्रकृति के अकॉर्डिंग डिसाइड होगी। तो कोविड के लिए वैसे एक जनरल प्रिंसिपल है कि हाई प्रोटीन डाइट जो है हमें कोविड से बचाता है, क्योंकि प्रोटीन इज ऑलवेज नीडेड फॉर दी इम्यूनिटी, फॉर प्रोडक्शन ऑफ एंटीबॉडीज, लेकिन पर्सन टू पर्सन ये वेरी कर सकता है। The next question is from Chanchal Sharma. She is saying that, can we say that yoga with the proper diet can resolve any kind of diseases? Yes, it will be true, but depends on the stage of the disease, कि वो किस stage पे है। यदि cancer fourth stage पे या third stage पे और आप उस समय आते हो और बोलते हो कि नहीं अब मुझे योगा और आहार से पूरा क्लियर कर दिया जाए, तो कहीं कहीं वो प्रैक्टिकल पॉसिबल नहीं है, लेकिन मोस्ट ऑफ द केसेस में है। सो द लास्ट क्वेश्चन दैट व्हाई देयर आर सो मेनी हाई इंसिडेंस ऑफ डायबिटीज इन इंडिया। डायबिटीज मेलिटस इज वेरी मच हाई इन आवर इंडियंस, बिकॉज स्ट्रेस लेवल इज हाई, नंबर टू हेरिडिटरी डायबिटीज इज ऑल्सो ग्रोइंग, एंड द सेडेंटरी लाइफ स्टाइल without activity is increasing the diabetes. So we should be active, always practice yoga to curtail the rate of diabetes increase in among young generation. तो मैं सारे young generation से अपील करता हूँ कि वो रोज सुबह कम से कम 5 सूर्य नमस्कार करें, ताकि उनको आगे आने वाले जीवन में diabetes ना हो, और ये जो diabetes का rate है ये अपने आप कम होगा। तो ये हमारे ऊपर ही डिपेंड करता है कि हमें इसे बढ़ाना है या कम करके रखना है। तो हम यदि रेगुलर प्रैक्टिस करेंगे तो डेफिनेटली कम होगा, और लेडीज लोगों से ज़्यादा मुझे अपील है, क्योंकि वो बिल्कुल एक्सरसाइज कम करती है, क्योंकि लेडीज़ का परसेंटेज बहुत कम है। तो मैं चाहता हूँ कि सारे लोग मिल के योग को अपनाएं और निरोग रहें। Thank you so much, sir. The next question is like chakra 7 or 8, chakra 7 or 8 ke bare mein thoda sa confusion hai, use aur briefly explain karne ki koshish kare. Chakra 7 aur 8, muladhar chakra jo hai wo, ye jo sare chakra hai ye hamare hame vital energy dete hain. Inka yadi aapko bahut zyada detail varnan chahiye to uska literature main de sakta hu,
तो आप ईमेल के माध्यम से मुझसे पूछिए, मैं लिटरेचर आपको भेज दूंगा। लेकिन बेसिक कंसेप्ट ये था, ये क्योंकि पॉपुलर टॉक है, लोकप्रिय विज्ञान के प्रति टॉक है ये, तो इसमें चक्र बताने का ही उद्देश्य है कि इन चक्रों के कारण हमारा जो पूरी बॉडी है वो एक प्रकार से एक स्टेबलाइज होती है, एक बैलेंस होती है, और ये चक्र जो है ये सारे ऑर्गन को वो करते हैं, अफेक्ट करते हैं। तो यदि एनर्जी निकल रही है उसको हम बैलेंस करते हैं, उनको कॉन्सेंट्रेटेड करेंगे, तो ये जो चक्र आपस में एक कोऑर्डिनेशन बनेगा और हमारे ऑर्गन्स निरोगी रहेंगे और हम पूर्णतः निरोगी रहेंगे। थैंक यू सो मच सर। नाउ एट द एंड आई वुड लाइक टू से दैट इफ यू वांट टू कंक्लूड एनीथिंग। आज से मेरा ये जो लेक्चर था उसके कारण मुझे उम्मीद है कि सभी लोग लाभान्वित हुए होंगे, और ये सिर्फ एक शुरुआत है कि आपका इंटरेस्ट जो है वो योग और आहार विज्ञान की ओर आए, नंबर वन। नंबर टू, आपसे ये निवेदन है सबसे कि आप योग की प्रैक्टिस जरूर जरूर स्टार्ट करें, और जिस दिन आपने चालू किया उस दिन से आपको इफेक्ट तुरंत दिखने लगेगा। उसी रात को आपको इफेक्ट पता चलेगा कि आपकी बॉडी में सूदनेस बढ़ गई है, फ्लेक्सिबिलिटी इंक्रीज हुई है, कामनेस आई है, तो ये सब आपको पता चलेगा। इसलिए योग और हमारा जो आयुर्वेद विज्ञान है उसको हमें बहुत अभिमान के साथ, बहुत गर्व के साथ अपने देश में नहीं अपितु पूरे संसार में फैलाना है। तो उसके साथ आप सब लोग आइए और इस बात को अपने आसपास पड़ोस के सभी को साथ लेके आगे बढ़िए। बहुत बहुत धन्यवाद सर। नाउ आई वुड लाइक टू इनवाइट मिस्टर विपिन सिंह रावत फॉर फॉर्मल वोट ऑफ थैंक्स। थैंक यू निधि मैम। इनफैक्ट एक्चुअली सचिन सर को वोट ऑफ थैंक्स देना नहीं चाहिए बिकॉज ही इज द पार्ट ऑफ आवर विपनेट फैमिली, सो इट्स नॉट अ फॉर्मल वोट ऑफ थैंक्स, बट स्टिल सर बहुत ही ज्ञानवर्धक आपका जो टॉक था वो आज रहा। काफी नई नई चीजें हमें जानने को मिली। मैं जानता हूँ पर्सनली कि आपका फील्ड भी थोड़ा मेडिकल और रिसर्च से रिलेटेड है, सो काफी ज्ञानवर्धक रहा, और मैंने भी आज ये पहली बार आपका मेडिकल से रिलेटेड टॉक सुना, तो मुझे भी काफी अच्छा लगा, काफी मेरा भी ज्ञानवर्धन हुआ इसके बारे में। और योगा तो जैसे कि सर ने बोला ही कि योगा करने से जो जो हमें बेनिफिट मिल रहे हैं, और कोविड के लिए भी ये काफी हेल्पफुल है, यूजफुल है, सो मैं भी यही आशा करूंगा कि सब लोग सर की बात सुने और योगा को अपने डेली रूटीन में इंक्लूड करें, ताकि उनके आने वाला जो कल है वो और भी अच्छा और निखरा हुआ रहे। सो बहुत बहुत धन्यवाद सर, आपने अपना कीमती समय हमें दिया, और बहुत ही जो मैं कमेंट्स भी पढ़ रहा हूँ यूट्यूब पे, तो क्वेश्चंस तो काफी ज्यादा थे, मैंने भी देखे, बट हमारे पास लिमिटेड टाइम है, सो मैं यही अनुरोध करूंगा जो भी हमारे व्यूअर्स हैं जो आज हमें सुन रहे हैं कि वो पर्सनली भी बाद में सचिन सर से डायरेक्टली क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। सर हमेशा रेडी रहते हैं क्वेश्चंस के आंसर देने में। सो सभी का बहुत बहुत धन्यवाद जो आज हमारे साथ जुड़े। निधि मैम का भी थैंक यू जो आज एक्चुअली दूसरे ऑफिस में है लेकिन स्टिल शी इज विद अस। थैंक यू पवन जी, थैंक यू अरविंद सर एंड डायरेक्टर सर जो हमें हमेशा मोटिवेट करते हैं ताकि हम नए नए टॉक्स लेके आए। और एक चीज बताने को है कि ये टॉक जो है कल ही फाइनलाइज हुआ है, और कल सर ने सारी तैयारी करी, बहुत ही अच्छा टॉक रहा और बहुत ही सुनने में मजा आया, सो धन्यवाद सर। Thank you so much, Pepin. Arvind sir would like to say something. Wonderful. I just say really a wonderful talk, and as mentioned by Vipin and Nidhi, this is a great start, and we look forward to follow all the principles that you mentioned for the healthy lifestyle for every one of us. Thank you, Sachin. Thank you, sir. Thank you, everyone.